फ्रेंड्स, वेलकम टू इंटेलिजेंट एसी। आज हम एक स्प्लिट एसी के अंदर यूनिवर्सल किट लगाएंगे जो कि किसी भी एसी के अंदर लगाई जा सकती है। हीट एंड कूल कोई भी एसी हो उसके अंदर लगाई जा सकती है, किसी भी कंपनी के एसी के अंदर। तो सबसे पहले हम अपने एसी के स्क्रू खोल लेते हैं इसकी ग्रिल को उतारने के लिए, और स्क्रू खोलने के बाद हम इसके फ़िल्टर वगैरह जो हैं वो निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि आपके एसी के अंदर कितने स्क्रू लगे हैं, तो उसके मुताबिक आपको मुकम्मल स्क्रू जो हैं वो निकाल लेने होंगे। और स्क्रू निकालने के बाद हम अपने एक फ़िल्टर जो है उसको निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको इजीली अपनी तरफ खींचेंगे तो ये उतर जाएंगे। ये अनइंस्टॉल यूनिट है, आप इंस्टॉल यूनिट के अंदर भी किट लगा सकते हैं बगैर उतारने के। तो उसके बाद ये भी हमारी ग्रिल वगैरह निकल चुकी है। अभी इसके हम सेंसर को रिमूव करेंगे जो रूम सेंसर है, उसके बाद कॉइल सेंसर को रिमूव करेंगे। दोस्तों, इसकी किट जो है वो ख़राब हो चुकी है, इसलिए मैं चेंज कर रहा हूँ। अभी इसका जो डिस्प्ले है वो हम निकाल लेंगे। मुकम्मल वायर को उतार लेना होगा, जितने भी जैक्स वगैरह लगे हुए हैं इसके। अभी हमने जो हमारी दूसरी किट है उसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे हम। वो बहुत ही अच्छी किट है दोस्तों। दो तरह की किट यूनिवर्सल मिलती हैं, एक डिस्प्ले वाली और एक डिस्प्ले के बगैर। जो डिस्प्ले के बगैर होती है उसके ऊपर इंडिकेटर होते हैं लगे हुए, 2-3 इंडिकेटर होते हैं, उसकी मदद से हम उसको देख सकते हैं ये कब ऑपरेट कर रही है और कौन से मोड पे चल रही है। और डिस्प्ले वाली जो है ये बेहतर है, हमें इससे मालूम पड़ जाता है कि हमारा एसी कितने टेम्परेचर पे चल रहा है। इसकी मोटर वगैरह की जो वायर हैं वो भी उतार लेनी होगी, क्योंकि हम इसकी जो ब्लोअर मोटर है उसको चेंज नहीं करेंगे, वो पहले वाली ही लगी रहने देंगे। तो बहुत ही एहतियात के साथ आपका मुकम्मल जैक जो हैं वो निकाल लेने होंगे। तो इसका जो ट्रांसफार्मर है मैं वो भी निकाल रहा हूँ, क्योंकि वो इस किट का है। तो अभी हम जो नई किट लगाएंगे उसके साथ ही उसका ट्रांसफार्मर आएगा, जो कि 220 को 12 वोल्ट पर कन्वर्ट करता है। अभी हम उसके बोर्ड को वापस उसके अंदर रख देंगे। ये किट है हमारी, जो नई किट है डिस्प्ले वाली, और ये इसका रिमोट है, ये इसका मैनुअल है, इसके ऊपर इसकी डायग्राम वगैरह है, उसके मुताबिक हम डायग्राम कर सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये इसका डिस्प्ले है, ये इसकी पीसीबी किट है। उसके बाद ये इसके कॉइल एंड रूम सेंसर हैं दोनों, ये देख सकते हैं, ये कॉइल है। ये इसका ट्रांसफार्मर है जो किट को ऑपरेट करता है। ये सिंबल वगैरह हैं जो कि इसके साथ ही हमें मिलते हैं। तो अभी हम इसके बॉक्स को साइड पे रख देते हैं और अपनी पीसीबी किट को ले लेते हैं। किट को लेने के बाद इसका ट्रांसफार्मर जो है उसको लगा देते हैं इसके ऊपर। इसके जो जैक बने हुए हैं वो डिफरेंस हैं एक दूसरे से, और जो सेम होगा उसी के ऊपर लगेंगे। मेल और फीमेल ये एक दूसरे के ऊपर नहीं लग सकते ये, तो आप देखकर आप लोग लगा सकते हैं। अब हम नेगेटिव वायर जो है वो लगाएंगे, और इधर हमारी पॉजिटिव लगेगी और इधर कंप्रेसर ऑन की। ये आप मैनुअल के ऊपर देख सकते हैं, हर चीज़ को वाज़ेह बताया गया है। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आपने नई किट परचेज़ की है तो उसके साथ ही आपको एक मैनुअल मिलेगा। ये कंप्रेसर ऑन की वायर है जो कि स्टिप के साथ लगी हुई है, जो कनेक्टर स्टिप है कनेक्शन के लिए इंडोर से आउटडोर की। अभी हम एक एक्स्ट्रा वायर लेंगे जो कि हमें किट को नेगेटिव देने के लिए इस्तेमाल करनी है। इसको काट के अच्छी तरह से सिल कर इसके ऊपर थिम्बल वगैरह चढ़ा देने होंगे दोनों साइडों पे, ताकि हम इसको आसानी के साथ लगा सकें। थिम्बल
लगाने से पहले इंसुलेशन जो कवर है वो लगा लेंगे। ये दोनों साइडों पे नेट स्टिक में भी लगा दी है मैंने एक साइड वायर की, और दूसरी साइड जो है वो मैंने पीसीबी किट के अंदर लगा दी है ताकि उसको नेगेटिव मिल सके, वो ऑपरेट कर सके। तो जो पीछे से हमारी नेगेटिव आ रही है वो डायरेक्टली चली जाती है आउटडोर को, जो पॉजिटिव वो कंट्रोल होती है। अभी हम रूम और कॉइल सेंसर दोनों लगा लेंगे। अब देख सकते हैं हमारा जो रूम सेंसर है वो रेड कलर की स्टिप वाला है। अभी हम इसका डिस्प्ले लगा लेंगे। डिस्प्ले स्टिप भी लग चुकी है। अभी 2 वायरें लेनी होंगी और 1.5 यूएफ का कैपेसिटर लेना होगा मोटर को चलाने के लिए। तो इसकी ब्लोअर मोटर है उसको चलाने के लिए, और छोटी छोटी 2 वायरें ले लेते हैं कैपेसिटर को लगाने के लिए। अगर आपके पास कैपेसिटर के साथ वायर लगी हुई हैं आपके कैपेसिटर के साथ, तो आप तो वायर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मज़ीद, आप उन्हीं के साथ काम चला सकते हैं। एक कैपेसिटर ले लेना होगा और उसकी एक साइड पे जो हमारी मेन आ रही है फेस वो लगा देनी होगी, और दूसरी साइड पे जो उसकी स्टार्टिंग की वायर है वो लगा देनी होगी। आप मेरी दूसरी वीडियो में देख सकते हैं कि कॉमन रनिंग स्टार्टिंग की कैसे पहचान की जा सकती है, बहुत ही इजी है। आप 2 चीज़ों की मदद से कॉमन रनिंग स्टार्टिंग की पहचान कर सकते हैं, एक सीरियस बल्ब के साथ और दूसरा जो है वो मल्टीमीटर के साथ। दोनों ही तरीके बहुत आसान हैं। ये हमने एक कैपेसिटर लगा दिया है। तो अच्छे से सोल्ड कर लेंगे। आप कनेक्शन वगैरह चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास मोटर की वायर के कलर सेम हैं तो फिर ये कनेक्शन करिएगा, वरना आप मीटर के साथ चेक करके फिर करिएगा। अभी ये जो हमारी ब्लोअर मोटर की स्पीड की वायर हैं जो वो हम तीनों जॉइंट कर देंगे। हम एक ही स्पीड पे अपनी मोटर को चलाना चाहते हैं तो हम तीनों को जॉइंट कर देंगे ताकि हम इसको किसी भी स्पीड पे रखें तो हमारी ब्लोअर मोटर जो है वो चलती रहे। इधर मोटर की पॉजिटिव लगा देंगे। हमारी तीनों
कर देते हैं इसकी फिटिंग के अंदर ही। और जो हमारी ब्लोअर मोटर की स्पीड की वायर हैं उनको ऐसे ही हम रख देंगे। अब इसके कॉइल सेंसर को कॉइल के अंदर जहाँ इसकी जगह बनी है उधर रख देंगे। और जो रूम सेंसर है उसको भी, अगर आपके पास क्लिप है तो क्लिप के साथ भी आप लगा सकते हैं एवेपोरेटर के किसी भी हिस्से के ऊपर। ये फिल्टर के पास भी लग जाते हैं। अभी हम अपने कैपेसिटर को कवर कर लेंगे प्लास्टिक पेपर की मदद से। कवर करके इसके ऊपर टेप वगैरह कर देंगे ताकि ये सिक्योर रह सके। देख सकते हैं कि हमारा सिस्टम जो है वो मुकम्मल तौर पे चलना शुरू हो चुका है और बेहतरीन तरीके से चल रहा है। हमारा ब्लोअर भी वर्क कर रहा है। आप देख सकते हैं ये पेपर हिल रहा है। ये कंट्रोल भी कर रहा है, टेम्परेचर भी। तो अभी हम इसको चिपका भी सकते हैं डबल टेप की मदद से, मगर हम इसको चिपकाएंगे नहीं क्योंकि ये हमारी किट के अंदर ही फिट हो रहा है एक अच्छे तरीके के साथ। अगर आप लोग जल्दी काम करना चाहते हैं तो फिर आप इसको बाहर भी लगा सकते हैं। हमने इसका कवर उतार लिया है और इसको के डिस्प्ले की जगह पे फिट कर रहे हैं। के अंदर ये फिट नहीं हो सकती किट, उनका डिस्प्ले छोटा होता है, किसी का बड़ा होता है। तो जैसे आप लोगों को मुनासिब लगे आप लोग कर सकते हैं। अभी ग्लू गन की मदद से मैं इसकी जो वायरें हैं उनको मजबूत कर लूँगा ताकि वो हिल ना सकें। हमारी किट लग चुकी है तो हम इसको वापस पैक कर देंगे एक अच्छे तरीके के साथ। इसके जो मुकम्मल लॉक वगैरह हैं उसको बंद कर लें, ध्यान के साथ लॉक तोड़ने नहीं हैं। फिर इसको एक बार चला के चेक कर लेते हैं और ये अच्छी तरह काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। मैं एक कॉटन का पीस रखा हूँ छोटा सा इसके पीछे। ये कुछ नीचे बैठ रही थी बार बार, अभी इसके स्क्रू वगैरह वापस बंद कर दूँगा। दोस्तों
दोस्तों जितने स्क्रू आप खोलें जिधर जिधर से उधर ही लगाएं तो वहीं से फ्री हो। इसको एक बार फिर से चला के चेक कर लेते हैं ताकि हमारी तसल्ली हो सके। दोस्तों ये चलना शुरू हो चुका है और सामने डिस्प्ले भी आ रहा है। ये लेटा हुआ है तो इसलिए इसके स्विंग वगैरह काम नहीं कर रही। तो वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। उम्मीद है ये वीडियो